हेलो, प्यार करती है मुझसे? हाँ बेबी, मैं तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकती हूँ। सच में? हाँ। तो फिर 47 का पहाड़ा सुना फटाफट। तू सिंगल ही मरेगा। रब हंसता हुआ रखे तुमको, इश्क करोगे तो दर्द मिलेगा। इश्क बस एक नजर उसको देखा, दिल में उसकी तस्वीर लगी। क्या नाम था उसका रब जाने, मुझको रांझे की हीर लगी। ओ मैंने देखा पहचाना मुझे? नहीं? अच्छा, 1 मिनट रुकिए। नमस्कार। नोवल कोरोना वायरस को आप रोक सकते हैं। अगर आपको खांसी या छींक आई तो नाक और मुंह ढक के रखिए। ये कोविड-19 के लक्षण हो सकते हैं। आप तो पहचान गए होंगे। पिछले 1 साल में आपने हर फोन कॉल पे मुझे सुना। सॉरी यार, पर बात थी ही इतनी इम्पोर्टेंट। लेकिन आज मैं एक बहुत इम्पोर्टेंट मैसेज देने जा रही हूँ। कब? कोविड-19 वैक्सीन रजिस्ट्रेशन के नाम पे एक नया फ्रॉड शुरू हुआ है। वैक्सीन रजिस्ट्रेशन के लिए अगर कोई भी आपको कॉल, मैसेज या ईमेल करके आपसे बैंक डिटेल्स मांगे तो उन्हें शेयर मत कीजिए। याद रखिए, आपको कोविड-19 वैक्सीनेशन रजिस्ट्रेशन के लिए कभी भी अपने बैंक डिटेल्स शेयर करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सतर्क रहिए और बैंकिंग फ्रॉड और कोविड दोनों से सुरक्षित रहिए।